ભક્તો હનુમાનજીના દર્શનાર્થે આવે છે ત્યારે તારીખ એકવીસ થી ત્રેવીસ જુલાઈ દરમિયાન શ્રી રુદ્રેશ્વર મહાદેવના સ્ફટિક શિવલિંગની પ્રાણ પ્રતિષ્ઠા મહોત્સવ યોજાનાર છે જેનો આજે ગેથડા આશ્રમના મહંત શ્રી એક હજાર આઠ સાવન ભારતીજી બાપુ સહિત કાશી અને કામાખ્યા થી વધારેલા સંતો મહંતોના વરદ હસ્તે દીપ પ્રાગટ્ય કરી પ્રતિષ્ઠાનો ભક્તિમય વાતાવરણમાં પ્રારંભ કરાવ્યો હતો જેમાં યજ્ઞ ના આચાર્ય પદે શ્રી કલ્પેશ કુમાર જે રાવલ

यहाँ पर आज प्रथम दिन है प्रथम यज्ञ का शुरुआत हो चुका है और यह यज्ञ विश्व कल्याण के हेतु के लिए किया जा रहा है इस चराचर सृष्टि शीव। संसार की उत्पत्ति है और शिव शक्ति से संसार चल रहा है और हमारा बहुत बड़ा सौभाग्य है कि हनुमान जी महाराज के मंदिर के अंदर महादेव की स्थापना मतलब हनुमान जी स्वयं ग्यारह रुद्र है और जो रुद्रों का ईश्वर है उनका नाम है रुद्रेश्वर तो ऐसे रुद्रेश्वर महादेव की यहाँ पर, होने वाली है। तो इस यहाँ पर जितने भी जनसंख्या में लोग आएंगे वो अपना महादेव जी का दर्शन कर कर अपने जीवन को पुण्य बनाएंगे और यह ये पुण्य यहाँ पर संसार के अंदर कहते हैं ना कि हम जब आए संसार में तब हम लेके आए थे पाप और पुण्य और जब हम जाएंगे तब पाप और पुण्य ही हमारे साथ में जाएगा तो एक पुण्य का द्वार है तो यहाँ पर जितने भी लोग आएंगे सब पुण्य को ही लेकर जाएंगे और पुण्य आत्मा ही बनेंगे और आज प्रथम दिन है और कल दूसरा है और तेईस तारीख को भगवान का यहाँ पर विधि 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 विधान से पूरा हो जाएगा और भव्य संत और यहाँ आसपास जितने भी संत है सुरेंद्रनगर मंडल के अंदर जितने संत है और जूनागढ़ से संत है सभी को आमंत्रण दे दिया गया है और 23 तारीख में सभी लोग का यहाँ पर आगमन हो जाएगा और सभी भक्त लोग उनका दर्शन कर कर कृतार्थ बने और पुण्य के सहभागी बने एसडीसी न्यूज़ साथी जयेंद्र सिंह झाला लखदार